ये स्पोर्ट में कैसे माइलेज कैसे मिलाया जाता है। ये देखिए, पहले हमने पैनल खोला, फिर हमने अपना रेस वाले स्क्रू जिसे बोलते हैं आरपीएम, उसको हमने 2-3 जोड़ी बढ़ा दिया। फिर हम नीचे स्क्रू जिससे हम तेल मिलाते हैं उसको आप फुल टाइट करिए। फिर देखिए आपकी स्क्रीन पे चल रहा है, उसको हम फुल टाइट करते हैं। फुल टाइट कर रहे हैं तो मेरी गाड़ी बंद हो जा रही है। फिर हम उसको लूज करते हैं, ढीला करते हैं। देखिए जहाँ पे मेरी गाड़ी रेस हो जाती है, मतलब आरपीएम ज़्यादा हो जाता है, वहाँ पे हम मिलाएंगे। ये देखिए हमारा रेस यहाँ पे तेज़ हो रहा है। ये देखिए आपके सामने तेज़ हो गया। अब हम इसको स्लो करेंगे, आरपीएम हम इसको कम करेंगे। ये एकदम सेट कर देंगे जहाँ पे मेरी गाड़ी बंद भी ना हो और रेस ज़्यादा ना रहे। अगर बंद होगी तब भी प्रॉब्लम, रेस ज़्यादा